तन्ने तन्ने ओ राम बीन बाजे तन्ने तन्ने ओ राम बीन बाजे राम बीन बाजे तन्ने तन्ने ओ राम बीन बाजे रे राम बीन बाजे तन्ने तन्ने ओ शब्द है श्री गुरु ग्रंथ साहब जी का पन्ना 988 पेज 988 माली गौड़ा बाणी भगत नामदेव जी की ओदे असी पहली लाइन चक्की है जिहड़ी तुहाडे हत्थां च शब्द है हाईलाइट किया है असी ये नामदेव जी का शब्द उस वेले का शब्द है हाली गुरु ग्रंथ गुरु नानक देव जी इस दुनिया च नहीं सी आए नामदेव जी को 150-200 साल पहला हुए है बाबे नानक तो उन्होंने शब्द भी बाबे नानक ने सांभिया और साडे आके इस पोथी च पाया तो नामदेव जी कलयुग के पहले भगत हुए वड्डे जिहड़े कि बाबे नानक तो भी पहला दा इह शब्द है तो उहदे च असी ये लाइन पिछली जो असी लड़ी छोई आ रहे हाँ कि अन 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 हद शब्द की है अंदर की सुनता है बंदे नू कन्ना दे नाल वो जो कुछ पिछे असी इन्निया शब्द चौंकी है ते लाई आ रहे हाँ कि अन हद शब्द की गल कर रहे हैं असी कि वो की चीज़ है जिहड़ी कि वो शब्द वजदा है और सारी सृष्टि जो वज रहा है वलपती उस म्यूजिक वो जिहड़े अभ्यासी दे भगत दे कन हुंदे आ रिसीवर उहनू कैद करना शुरू करदे है अज असीं अजीब शब्द लै रहे हाँ जिहदा एक लफ्ज़ असीं खोलना है इह है तन्ने तन्ने अगे ऊड़ा नहीं आ उह तन्ने तन्ने ओ धुन दा लहायक है नामदेव जी ने भी ये धुन सुनी और कहते मेरे ना राम की मिठी मिठी बीन बज रही है और वह अनहद शब्द सुन रहे हैं ये ते राहौल आया है असी इन फिर क्लीयर करांगे पहले इन पढ़ लिए राहौल नू तन्ने तन्ने ओ राम बीन स्टाइल का जो साढ़े साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के शब्द ने जेडे किसी युग च नहीं आए पहला ऐसे शब्द ने श्री गुरु ग्रंथ साहब जी कोई सतयुग का त्रैते का द्वापर का इन्ने युग होए पहले तीन किसी को शब्द नहीं आए शब्द आए तो कल युग च आए शब्द आए तो पंजाब की धरती ते गुरमुखी लिपि च आए संस्कृत च नहीं आए और शब्द है
ਹੂਬ ਹੂਬ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਜੋ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਖੋਲਣਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਊੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਸਰੂਪ ਸਾਡੇ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਉਤਲਾ ਸਰੂਪ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਇੱਕ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਉੱਥੇ ਅੱਗੇ ਲਿਖੇ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਅਸੀਂ ਇਸੇ 'ਤੇ ਟੇਪਾਂ ਬਣਾਈ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਧੁਨ ਸੁਣਨੀ ਉਹ ਧੁਨ ਦਾ ਲਖਾਇਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਗੇ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਧੁਨ ਐਸੀ ਕੰਨ ਪਾੜਨ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਐਡੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਵਿਆਸੀ ਨੂੰ ਮਧੁਰ ਮਧੁਰ ਔਰ ਉਸ ਧੁਨ ਨਾਲ ਅਣਹਦ ਸ਼ਬਦ ਗੱਜ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਰਹਾਉ ਦੀ ਤੁਕਤ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਨਾ ਇੱਧਰ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਖੱਬੇ ਬੰਨੇ ਨਾ ਰਾਮ ਨਾਲ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ ਅਲਹਿਦਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਏਕੋ ਵਾਈ ਸਰੂਪ ਸਾਰੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਸਾਡਾ ਹੈ ਏਕਾ ਔਰ ਉੱਥੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਸਰੂਪ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ 'ਚ ਖੁੱਲ੍ਹਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਲੜੀਦਾਰ ਸਰੂਪ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ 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 ਓਂਕਾਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਵਾਰਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰ ਉਹ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਏਕਾ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਲਿਖ ਦਿਖਾੜਿਆ ਊੜਾ ਓਂਕਾਰ ਪਾਸ ਬਹਾਲਿਆ ਵਾਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚੜ੍ਹਾਈ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਵਾਰਾਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਹੈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਹੁਣ ਪੰਥ ਨੇ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਦੋ ਹੁਕਮਨਾਮਿਆਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਬਾਣੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਪਸਾਰ ਹੋਵੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸੀ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਖੋਲਣੀ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸਾਬਤ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਇਹ ਉਹ ਹੈ ਉਹ ਧੁਨ ਦਾ ਲਖਾਇਕ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਡਿਜਿਟ ਹੈ ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਖਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਏਕਾ ਹੈ ਅੱਖਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅੱਖਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲਣਗੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਅੱਖਰ ਹੈ ਉਹ ਇਹਦਾ ਮੂੰਹ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੈ ਇਹ ਧੁਨ ਦਾ ਲਖਾਇਆ ਰੱਬ ਇੱਕ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਧੁਨ ਰੂਪ ਹੈ ਅਗਲਾ ਸਾਰਾ ਸਰੂਪ ਜੁੜਵਾ ਹੈ ਸੱਤੇ ਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤੇ ਆਯੂਨੀ ਸਹਿਭੰਗ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦੇ ਫਿਰ ਦੋ ਡੰਡੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਉਹ ਸਾਰਾ ਜੁੜਵਾਂ ਸਰੂਪ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਏਕਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਗਿਆਨ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਹੋ ਇੱਕ ਰੱਬ ਹੈ ਏਕਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦਾ ਅਗਲਾ ਸਰੂਪ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਸਾਰੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸੰਭਲਣਾ ਹੈ ਵੀ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਹ ਨਾਮਦੇਵ ਦੀ ਭਗਤ ਦੇ ਸ਼ਬਦ 'ਚ ਖੁੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਧੰਨ ਧੰਨ ਰਾਮ ਪ੍ਰੇਮ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਮਾਧਵ ਮਾਧਵ ਨਾ ਸ਼ਬਦ ਸ਼ਬਦ ਕਲੀਅਰ ਹੋਏਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾ ਏਕਾ ਹੈ ਰੱਬ ਇੱਕ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਕ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ 'ਚ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਦੇ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਉਹ ਰੱਬ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਇਕੱਲਾ ਹੈ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਮੈਸੰਜਰ ਆਇਆ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਹੈ ਪੈਗੰਬਰ ਹੈ ਪੈਗਾਮ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਾਡੇ ਵੀ ਦਸੇ ਗੁਰੂ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਪੈਗਾਮ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਸੀ ਜੈਸੀ ਮੈਂ ਆਵੈ
खसम की बाणी दे शब्द है, वो मैसेंजर ने सारे साडे गुरु और मैसेज शब्द का लिया है। नामदेव भी मैसेंजर है और वो अपना मैसेज क्या दे रहे हैं, कहते अत कमाल दी मेरे हाथ आना शब्द आया। तन्ने तन्ने ओ राम बीन भाई गुरदास जी का गुणा की सांझ करो, पर गुरु ग्रंथ साहब के बारा नहीं है। असि गुरु ग्रंथ साहब के शब्दों ने कहने जरा पहला है एक ओंकार नहीं है, वो है एक ओ सारी संगत बोलो एक ओ। अगला स्वरूप सतगुरु का स्वरूप है, अगला स्वरूप जोड़ा है वो एक लाइन डंडी पैंदी है, हम इन्होंने तोड़न करके उधर अद कर दिता, लेकिन लड़ी का स्वरूप इन्हें बाणी होंगी सी ओदे च एक एक अलहदा है। रब कला ही कला है पर धुन रूप है। और अगला स्वरूप सतगुरु साहब का स्वरूप है, जिन्हें जाके व्यासी नूं एक ना मिलाउणा है, जोड़नहारा स्वरूप अगला सतगुरु साहब का स्वरूप है। वह सतगुरु की है, वह सत्य है। सत्ते लफ्ज है तत्ते नूं सिहारी है, ना बुलाउण करके ही सत को पढ़ जाने समझ नहीं आती। अगला स्वरूप है सत्ते नामो मबे नूं औंकड़ उत्थे। वो सतगुरु की है, वो सत्ते है, सदा सदा है, और वो नाम ही नाम आ उहदे च। क्यों गुर सतगुर विच नामे दी वड्डी साहब का स्वरूप की है। सतगुरु को इंसान नहीं है, सतगुरु मेरा सदा सदा ना आवे ना जाए, वो विनाशी पुरख है। और सारे दुनिया के ग्रोह के उत्ते इंसानों के विच समा रहा है, वो सतगुरु का स्वरूप दिता। थोड़े जे लक्षण सतगुरु के, उहदा करैक्टर सतगुरु का जे ढालिया गया है किसी नाल सेधा, पहले स्वरूप जड़े के जप बाणी तो भी पहला है गुरु नानक साहब नूं इह स्वरूप आया। और सतगुरु दे गुण है थोड़े जे दसे कि उह किदां दा है, उह सदा ही एग्जिस्ट करता है। सत्य की है जिहदी सदा ही होंद है, और उह च नाम ही नाम है, मम्मे नूं औंकड़ है सत्य नाम, और उही करता है सारी दुनिया का। कारण करावन सगल विधे सुसते गुरु हमारा, वो सब कुछ करता है। रब बहुत वड्डी चीज है, उहदा विचला स्वरूप आया है जोड़नहारा लिंक, क्योंकि सतगुरु सतगुरु की चीज है। सतगुरु व्यासी नूं ते और रब नूं विच जोड़नहारा लिंक है। जैसा सतगुरु सुनी दा तैसो ही मैं डीठ, विछड़िया मेले प्रभु अपने नाल नहीं मिलदा। मेले प्रभु उदा फंक्शन ही है कि उस रब ने और स्वरूप च उहदे गुण दसे है कि वह सत्य है, वह नाम ही नाम है, वह करता है, और उही पुरख है। बाकी दुनिया के सारे इंसान जीव स्त्रियां होदियां, वह भी कला पुरख है। अरे बाणी च उहदा पिछे जाके सिखां दी बाणी च आदे पुरख सदा तू ही, कि शकल च वाहगुरु वाहगुरु वाहिगुरु शब्द रूप आओ। इस करके वह सत्य है, वह नाम ही नाम है, और वह पुरख है। सारिया जीव स्त्रियां सत्य नाम करता
पुरख और वो पौंदा नहीं है माया च, बड़े बड़े देवते सब दुनिया माया च पौंदी है, वो निरभौ है और निर्वैर है। उसका वैर नहीं किसी ने, कोई एडा करैक्टर नहीं है, एडा गुण नहीं है, लक्षण नहीं है, वो निर्वैर है। जो पांच वैरी है काम क्रोध लोभ मोह हंकार, उसके लागे नहीं जा सकते। जब वो अंदर आना है इंसान के अंदर पंजे भज जाने, वो निर्वैर हो, कोई ना वैरिया तू परे है। और वो अकाल है, कभी मरता नहीं है, अकाल अनुकाल नहीं खा सकता अकाल। और वो मूर्ति है, तत्ते में सियारी है, ना बनाउन करके समझ नहीं आती। वो कैसी मूर्ति है जिहड़ी टट नहीं सकती कभी, क्योंकि सामने एड्डी वड्डी मूर्तियां पूजा हो रही सी। अकाल मूर्ति और जूना च नहीं जाता। सह भंग लफज ऐसा है जिहड़ा कि बहुत छेती खुल जू अजकल, वो है वो सैल्फ डिजाइन है। अज कोई चीज बनाओ उसका डिजाइन करना पैदा, उसका किसी ने डिजाइन नहीं किया, ई सैल्फ डिजाइन अपने आप ही बनिया, इनू सह भंग कहते हैं। और अगे गुरु प्रसाद नहीं है, असी सारी गलत बाणी पढ़ते हैं, ददे की सियारी ना बनाउन करके ही समझ नहीं आती। अगला है वो जिहड़ा स्वरूप है सतगुरु, वो जिहड़ी पावर लभी है उहदे गुरु प्रसादे सब कुछ काम होना है, उहदा गुरु प्रसादे। कदे कबीर साहब कहते हम काहू की कान ना रखते अपने गुरु प्रसादे, गुरु प्रसादे ऐसा ददे सियारी है कि बनाउना पैना है, गलत पाठ नहीं करना। वो रब एक है, वो धुन रूप है, अगे सत्ते नामो करता पुरख निरभौ निरवैरो अकाल मूर्ते अजूनी और सहभंग है और गुर प्रसादे सब कुछ काम होना। इस करके पहला स्वरूप है कि थोड़े जे लक्षण थोड़े जिया करैक्टरिस्टिक्स थोड़े जे उस सतगुरु साहब के दर्शन कराए है, जो जरा गल सारी बाणी च सतगुरु सतगुरु ही चलू, वो इंसान नहीं है जिहदी जगह अजकल इंसान बैठे है, लेकिन ज्ञान नहीं मनदा। इस करके वो सतगुरु का स्वरूप है और वो ये उही लहदा है, रब एक है और वो धुन रूप है। तन्ने तन्ने को राम कोई वलंटियस म्यूजिक है, कोई ऐसी आना का शब्द है जो बंदे जो सुन लग पैदा वह हो जाती। उन्ने करते गुरु अमरदास साहब प्रहलाद की स्टोरी दसते अपने शब्द च भी तिन्ने करते एक चलत उपाया अनहद बाणी शब्द सुनाया मनमुख भूले गुरमुखे बुझाया नानक कारण करता करदा आया। प्रहलाद नूं यह सुनना शुरू हो गया सी और उन्हें फिर रहा की तुक लाई महाराज ना गुर का शब्द मेरे अंतरे ध्यान कबू न छोडो हर का नाम। पहला उन्होंने ये सब कुछ सुन लग पिया सी, तिन्ने करते एक चलत उपाया तमाशा भगतों के फन लिए ये चीज बनाई है। भगत महब रहते और सुनते रहते सारे, इस करके इतने भी भगत जी महब ने तन्ने तन्ने शब्द खोली आ रहे हैं, अमेरिका कैनेडा थां थां चौंकियां ला रहे हैं। सिखो जे नहीं सुनना होया साडा कोई जन्म व्यर्थ आ गया, अंदर ही कोई प्राप्ति नहीं है सानू। नानक शब्द सुनदा ना पंजां वैरियां तो असीं परे हैं। सिखी दा सब कुछ करी जाने पर आ ख्याल नहीं रखते कि साडा शब्दां च एक ही चीज लिखी है। इस करके सिखी दा एडा बाकी जिन्ने सिखी जो हो रहा मुबारक है, उन्होंने ज्ञान नहीं पहुंचा हाली। इस करके साडा ये गुरु मंत्र इनू मूल मंत्र कही जाते, सारे स्वरूप मूल मंत्र नहीं है। पंजवीं पातशाही खास लिख दी है भी कोई साढ़े को सिर्फ एक गुरुमंत्र है। गुरुमंत्र हीन से जो पुराणी त्रिगंत जन्म भ्रष्ट ने, एक गुरुमंत्र है साडा
ਸਾਡਾ ਦਸਮ ਬਾਦ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰੇ ਫਤਿਹ ਚ ਸਾਨੂੰ ਬੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬੋਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੁਰੂ ਮੰਤਰ ਹੈ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਮਾਲਾ ਮੰਤਰ ਕਈ ਕੁਛ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਹ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਣਗੇ ਸਾਡੀ ਬਾਣੀ ਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੁਰੂ ਮੰਤਰ ਹੈ ਜਨਮ ਜਨਮ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ ਜਨਮ ਜਨਮ ਕੇ ਪਾਪ ਕਰਮ ਕੇ ਕਾਟਣ ਹਾਰਾ ਲੀਜੈ ਰੇ ਕੀ ਹੈ ਉਹੀ ਇਲਾਜ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਔਖਦ ਮੰਤਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੂਲ ਮੁੱਢ ਮਨ ਇੱਕ ਹੈ ਜੇਕਰ ਦ੍ਰਿੜ ਕਿਰਤ ਕੀਤੇ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਜਦ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਗੁਰਮੰਤਰ ਔਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਾਰਾ ਗੁਰਮੰਤਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਗੁਰਮੰਤਰ ਹੀਨ ਸੀ ਜੋ ਪੁਰਾਣੀ ਤ੍ਰਿਗੰਤ ਕਈ ਕੁਛ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਪਾਠਾਂ ਚ ਜੀਏ ਮਾਲਾ ਸਾਰਾ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੇ ਖੰਡ ਪਾਠ ਅਸੀਂ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਖੰਡ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਕੁਛ ਮਿਲ ਜੂਗਾ ਦੁਨੀਆਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਗਿਆਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਅੱਖਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਪਹਿਲਾ ਸਰੂਪ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਇੱਕ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਧੁਨ ਮੇ ਧਿਆਨ ਧਿਆਨ ਮੇ ਧਿਆਨ ਧੁਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਧੁਨ ਹੈ ਅਨਰ ਸ਼ਬਦ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਸ਼ਬਦ ਪਿੱਛੇ ਇਨ ਕਰਤੇ ਇੱਕ ਚਲਨ ਸਾਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਚ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰ ਉਹ ਰਿਸੀਵਰ ਕੈਚ ਕਰਨਗੇ ਜਿਹੜੇ ਅਭਿਆਸ ਕਰਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਰਲ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸੁਣਦਾ ਕੰਨਾ ਜਾਣ ਕੇ ਤਿੰਨ ਕਰਤੇ ਚੱਲ ਤੂੰ ਤਮਾਸ਼ਾ ਇੱਕ ਚੱਲ ਸੁਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ ਰਹਾਓ ਦੇ ਤੇ ਲਾਇਆ ਵੀ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਨੂੰ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਹੜਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਪਣੋ ਕਿਉਂ ਭਾਵੇਂ ਤੇਰਾ ਕਈ ਥਾਂ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹ ਕੇ ਘਾਲ ਜਾਲ ਭਾਵੇਂ ਮਾਰਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਗਿਆਨ ਦੇਣਗੇ ਔਰ ਗਿਆਨ ਵੀ ਅਟਕਲ ਪੱਚੂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਇਸ ਬਾਣੀ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਜਪਣ ਨਾ ਦੇਣਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਨਾਜ ਸ਼ਬਦ ਗੂੰਜਣਾ ਹੈ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਛੱਡ ਸਕਦਾ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੇ ਅੰਤਰੇ ਧਿਆਨ ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਆਹੋ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਸੀ ਉਹ ਆਪ ਲਿਖਦੇ ਐਸਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਅੰਤਰੇ ਦੇਖਿਆ ਨੀ ਡੀਠਾ ਅੰਦਰਲਾ ਹੈ ਦੇਖਣਾ ਬਾਹਰਲਾ ਹੈ ਇਹ ਬੋਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਪਣ ਵਾਲਾ ਦੇਖੋ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ
गुर का शरबत महारस मीठा, और बार नहीं देखना ऐसा अमृत अंतर दीता। आप रब की लैनी है सारी पान फोल फोल के, वो कुछ अंदर वड़ो उस अंदरलियां चीजा समझो, गोल किया साडा इहदा खंड पाठ ही करी जाने। किथे थानू बाणी ले जा रही है, जन्म व्यर्थ जाएगा सारा। ए गुर का शरबत अंतर दीता, ए गुर का शरबत महारस मीठा, एडा मीठा हर तीजड़ी राम शब्द पहली राम जी में मिठा लगना पैंदा। हर पहली राम परवृत्ति करम दड़ाया बलराम जीओ, बाणी ब्रह्मा वेद धर्म दृढ़ो पापत जाया बलराम जीओ, धर्म दृढ़ो हर नाम ते आवो सते गुर गुर पूरा रब हो, सबके लिए पाप गुआया सहज आनंद हुआ वटभागी, मने हर हर मीठा लाया जन कहे नानक लाम पहली आरंभ का। उदू ये मिठा लगना पैंदा है पटा चढ़ जाता मोटर के उत्ते, ओनू इन्ना मिठा लगता जरा पहला जप नहीं सी हों। कहते महारस अच्छे संत पाठ ही मिठे लगन, कई कई पाठ अस एवें नहीं कह रहे पता नहीं है दुनिया ने मैसेज दिया नहीं है। एक तोक भी सारे गुरु ग्रंथ साहब पाठ करने की रिकमेंडेशन ही नहीं, कंप्यूटराइज बाणी हो चुकी है सारी दुनिया च, असी ऐलान कर रहे हैं बचो पाठा तो करो प्यार दे नाल, छेती नहीं कम होना। लेकिन असी जो चीज लैनी अपने अंदर आ चीजा लैनिया, पाठ किते नहीं लिखे आ। एक चुक भी तेई तो कायदे अगेंस्ट है पाठ करन दे। जब बाणी कहती जो सास सास जाए पाठा बिन्नी, जो सास सास जाए नामे बिन सो बिरथा सास बिकारे, पर सिद्धि काम नहीं है होना, ज्ञान पहुंचा नहीं, मैसेज नहीं पहुंच रहा गुरुआ के शब्दों का। बाकी जड़िया गुरु ग्रंथ साहब तो बाद बार चीजा वह मैसेज फड़े आ दुनिया ने, इस करके असि साफ कर रहे हैं कि उही है माधर माधर धुने गुरु नानदेव जी के अंदर आ गया, जरा कि प्रजात साजुग के बेटे वो अंदर आया। धन्ने धन्ने ओ राम बिन बाजे, धन्ने धन्ने ओ, और धन धन कह उठे इस आवाज न, धन्ने धन्ने ओ। वाणी को तखैयल नहीं है, घोड़ा नहीं है, कुकोटी इंडिया के ख्याल से रखो रब न, ऐसा की ख्याल कर लो गे हूं धुन का कि बढ़ते नहीं है धागे थे। ऐसी ऐसी बाणी है जो पूर्ण ब्रह्म ज्ञान है, और पहले भगतान भी जी धुन सुनी वो महाराज दे रहे ने बाणी च। एक ओ दा मतलब है ओ तू ही ओम बनिया है, पहला जप होंदे सी ओम ते समाधियां लगदियां सी, फिर इन्होंने नाल देवतियां दे नाम चमेड़ने शुरू कर दिते। हर हर रब दा नाम है नाल हर हर महादेव, ये है जे को आखे बोल विगार मूर्खा की टीम का कैप्टन है, एक आखे बोल वार तो लिखिए सिर गवार का बार। इस करके परमेश्वर के नाम इन्ने नरोर साड़ी बाणी च है, और वो अभी जपने है। तो भागी जी कह रहे ने भी आ मैनू तो आ धुन सुन लग पी, धन्ने धन्ने ओ राम बिन पार वाली तुरनी एडी मिठी है। माधर धुनना ही दुनिया बनी है, फिजिक्स भी मानती है कि सारी दुनिया साउंड तो बनती है। साढ़े भी कहते उत्पत्ति परलो सब दे होवे
सब दे ही फिर उपत हो गए सारी धरती सारा कुछ कहदे ना बनाउंदा कीता कवाओ एको कवाओ इसते होए दरियाई नहीं बनाए दरियाओ का मतलब है कायनातां गलेक्सियां ब्रह्मांड सारे करोड़ा बना सटी उन्हें जो एक बारी शब्द बोलिया मुंह तू सब की ऐसी ताकत है ये गुरु अमरदास साहब कहते हैं उत्पत्ति पर लो जो लिया शब्द नहीं लिया आया तंडव नाच देवता ब्रह्म रखेगा ये तो गांव का पोर्टफोलियो करो नौकर है सारे रब दे तीन देवते एडे वे ब्रह्मा बिशन महेश नौकर है सब तो वाला रब है उन्हें कहा ब्रह्मा दुनिया बनाने से लाए है और ये सारे ज्ञान खंड च बैठे है हाली तीन खंड हो रहा ज्ञान एडा वे देवते बनाए पोर्टफोलियो इन्हों रैंक है रवि ब्रह्मिया की जाग ही बनाई चल और कई ब्रह्मा जग साजन लाए बाणी बाबे नानक की बाणी दे रहे हैं कई ब्रह्मे है और जरा दूसरा देवता ब्रह्मा विष्णु ये फूड एंड सप्लाई मिनिस्टर है लवि तो सारे और तीसरा पंडव नाथ शिव शक्त जी को महादेव जो फिर तंडव नाच रचता है फिर उत्ते क्योंकि एक ताकत बड़िया बड़िया रब ने इन्हों दियां और ताकत के सारथे न पर शिव शक ताप पाए के करता अपना हुक्म वरताए अनुबाणी देखो शिव शक्त आप उपाय के करता अपना हुक्म वरताए हुक्म वरताए आप वेखे गुरमुखे किसे बुझाए इस करके जी शिव शक्ति तिन्निया एडिया वड्डिया ताकत ये दितियां और जो विष्णु है इन फूड एंड सप्लाई मिनिस्टर ये सारे और बदलते रहते हैं ब्रह्मा पिता मनिया जाता हिंदुओं में बड़े बड़े पर देवते है पर ये सारे ही माया के अंदर है इन्हों की मुक्ति नहीं हुई पांच हजार साल बाबा नानक इन्हों की उम्र लिखता है पांच हजार साल उम्र दे है अली 2000 ही बीसी जा रही है 2008 हाली होर तीन एडिया लंबिया और तरस रहे ने भी कदू सानू मानस जन्म मिले असी नाम जपिए गुरु वाले बन के और साड़ी भी मुक्ति होए ये मुक्ति नहीं है देवते जून चले धर्मराज जून चै शहीदी फौजा जून चै कोई मुक्त नहीं नाम तो बगैर हो सकता जो चुकर लो इंसान जामे जान के आ बीन ना सुने आ अंदर हालत ना बने मुक्त नहीं हो सकता तो तन्ने तन्ने ओ साड़ी अंदर भी कोई प्राप्ति नहीं है धन्य धन्य ओ स्वाद है धन्य धन्य ओ राम प्रेम माजे मधुर मधुर तुमने अनहद काजे ओ की है मीठी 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 me
ਕਥਾ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੈ, ਰਮਾਇਣ ਦੀ ਕਥਾ, ਭਗਵਾਨ ਕਥਾ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਥਾ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਰਾ ਸਾਡੀ ਕਥਾ ਵੀ ਸੁਣੋ। अब मैं सहज सुमानी नींद आऊगी हूं जी। अजकल तरसने ने करोड़ा पति गोलियां लेके सौंदे ने, जिन्ना वह सारी दुनिया च तरस रहे ने भी चलो सानू आम इंसान की भी नींद आ जाए। मारे कहते अब मुझे नींद उड़ाना नहीं है, पोइट्री दिया सचो ही सच है बाणी मी। रामायण की एडी वड्डी कथा सी, पिछे दिल्ली च सारी खोज की, पंडतां नूं पुछिया ये तुलसी महाराज एडी वड्डी उन्होंने चीज लिखी है, कदू ए डेट ऑफ बर्थ की है। फिर कई साल पहले इतने दिल्ली चल के भाई साहब जी सच्चाइया दस रहे हैं बाणी दियां और उधर इन्हां कहानियां दियां। जदों असीं पंडतां नाल पंडित सानू बड़े बड़े पुराने असीं उन्हां दी मिन्नतां करिए कहते अरे सरदार साहब ये सारे हिंदुस्तान ने फैसला कर दिया है जो तुलसी महाराज है उसका जन्म जब तुम्हारा गुरु हरगोबिंद साहब पैदा हुआ था ना उस वक्त का याद नहीं सूरज प्रकाश दे के पांच पंडित रखे सी नाल कवि संतोख सेना और ओदी बोली ओ जिहड़ा आम इंसान समझ नहीं सकदा। दो जने पढ़ता दूसरे जन मसा लत्था कर दे जो मर्जी कर दे एडी मुश्किल एडा वड्डा ज्ञान गुरुआं ने सानू पंजाबी गुरमुखी लिपि भाषा पाओ पा ऐसिया चीजा दित्तियां एडा रेवोल्यूशनरी ज्ञान दिता सानू फिर ब्रिज भाषा च पा रहे सारिया कहानियां कहानियां गलत है सारिया झूठ से पलंदे है। तुलसी महाराज और जो छेवीं पातशाही जन्म हो कि उस वेले की दुआपर की गल तरते की गल कर रहे। इस करके साड़ी कहानी की है आज आप मदर बहन सुननी भी बोल रहा है आगो थोड़ी प्रकार के झूठे झूठ से पलंदे साढ़े गल कहानियां पाइया मेरे बाबा नानक कहना मैं कड़ी कहानी करनी है मेल के करे कहानियां समरथ तंत जरा
ਭੁੱਖ ਬਾਬਾ ਲਾਉਣ ਲੱਗਾ ਗੁਰੂ ਬਾਬਾ ਗਰੀਬੀ ਦੇਖੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬੇ ਬੋਲ ਆਉਣ ਸਾਤ ਆਸਾ ਇੱਥੇ ਤੇ ਕੋਈ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਤੂੰ ਘੱਟ ਉਤਰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬ ਸਾਬੇ परमात्मा दी पर है मीठी तीसरा गुरु नानक गुरु अमरदास साहब कह रहे हर मीठी ਸ਼ਬਦ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਹਨ ਹਰ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਪ੍ਰੀਤ ਹੈ ਹਰ ਮੇਰੀ ਹਰ ਮੇਰੀ ਕਹਾਣੀ ਜੀ ਹਰ ਮੇਰੀ ਕਥਾ ਕਹਾਣੀ ਜੀ ਹਰ ਮੇਰੀ ਕਥਾ ਕਹਾਣੀ ਜੀ ਹਰ ਕੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਉਹਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਏ ਉਹਦੀ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੈ ਹਰ ਕੀ ਤੁਮ ਸੇਵਾ ਕਰੋ ਦੂਜੀ ਸੇਵਾ ਕਰੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜੀ ਦਿਓ ਹਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਤੇ ਮਨ ਹੋ ਛਿੰਦਿਆ ਫਲ ਪਾਈਐ ਨਤੀਜਾ ਦੇਖ ਲੋ ਦੂਜੀ ਸੇਵਾ ਦਾ ਦੂਜੀ ਸੇਵਾ ਜਨਮ ਬਿਰਥਾ ਜਾਏ ਜੀ ਆ ਦੂਜੀ ਸੇਵਾ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਭ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਬਾਕੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਪਰਦਾ ਚੱਕੋ ਜਰਾ ਉਹਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀ ਹੈ ਨਾਮ ਹਮਾਰੇ ਗੁਰ ਕੀ ਸੇਵਾ ਨਾਮ ਹਮਾਰੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਸਾਡਾ ਸਭਾ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਭ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਆਦਰ ਦਾ ਪਰ ਸੇਵਾ ਕੀ ਹੈ ਦੂਜੀ ਸੇਵਾ ਜਨਮ ਕੋਏ ਜੀ ਬਿਰਥਾ ਜਾਊਗਾ ਕੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਹਰ ਸ਼ਬਦ ਲਾਉਣਾ ਹਰ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂ ਸ਼ਬਦ ਨਾ ਪ੍ਰੀਤ ਪਿਆਰ ਸ਼ਬਦ ਖੜੀ ਕਰੀ
ਕਿੰਨੀਆਂ ਚੌਂਕੀਆਂ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਨੰਦ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਫੜੀਏ। ਜੇ ਫੜਿਆ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਰਾਧਾ ਸਵਾਮੀਆਂ ਕੋਲ ਜਾਇਆ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਸਿੱਖੀ 'ਚ ਜਿੰਨਾ ਸ਼ਬਦ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸਭ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਉਹਦਾ ਖਾਣ ਪਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਥੋਂ ਕਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬਾਣੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹ ਓਂਕਾਰ ਸਾਧਾ ਉਹਨੂੰ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਬਣਾ ਦੇਣਾ ਸਾਰਾ, ਅਸੀਂ ਲੱਭਣਾ ਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਸਮਝਣਾ ਵੀ ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਧੰਨੇ ਧੰਨੇ ਕਰਨਗੇ। ਦੇਖੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਰੂਪ ਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ। ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਮੇਗਾ ਰੋਮਾ ਬਲੀ, ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਮੇਗਾ ਮਧੁਰ ਉੱਠਿਆ ਬੈ ਆ ਉੱਠ ਉੱਠ ਦੇਖੇ ਬੱਪੜੇ ਇਸ ਮੇਘੇ ਹੱਥ ਕਿਸ ਨਾਹੀ, ਜਿਹਨੇ ਮੇਘ ਪਠਾਇਆ ਇਸ ਰੱਖੋ ਮਨ ਮਾਹੀ। ਬੇਗਾ ਦੇਖ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਬੇਗਾ ਰੋਮਾ ਬਲੀ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਬਲੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਨਾਮ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਰਖਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਉਡੈ ਕਾਂਬਲੀ, ਸਭ ਨੂੰ ਰੱਬ ਐਸਾ ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨਾਲ ਦੇਖਦਿਆ। ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਕਦੋਂ ਹੋਏ ਆ? ਸਾਡਾ ਗੁਆਂਢੀ ਯੁੱਗ ਹੈ ਦੁਆਪਰ, ਆ ਹੁਣ ਇਹ ਜੇ ਮਹਾਭਾਰਤ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਆ ਗੁਆਂਢੀ ਯੁੱਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾਮਦੇਵ ਕਲਯੁਗ ਦਾ ਭਗਤ। ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਮੇਗਾ ਰੋਮਾ ਬਲੀ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਤਾਕਤ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਿਲਿਆ ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਈ, ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਤਿੰਨਾਂ ਕਾਲਾਂ ਦੀ ਸੋਝੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਸਹਿਜੇ ਹੀ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਉਣਾ, ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਉਣਾ ਹੈ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰ ਮਿਲਿਆ ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਈ, ਜਿਹੜੀ ਸੰਜੇ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ, ਵਿਆਹ ਥੜੀ ਸੀ ਦੇ ਗਿਆ ਸੀ। ਆਹ ਧਿਰਸ਼ਟ ਰਾਸ਼ਟਰ ਅੰਨਾ, ਇਹਦਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਾਂ 'ਚ ਬੜਾ ਮੋਹ, ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਇਹ ਮਾਰਨਾ ਜਾਏ ਕਦੇ, ਲੈ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਚੱਲੇ ਆਪਣੇ ਤਪ ਨਾਲ, ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਚੱਲੀ ਇੱਥੇ ਜਾ, ਗੀਤਾ ਸ਼ੁਰੂ ਇੱਥੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਸਿੱਖੋ ਸਹਿਜੇ ਆਉਂਦੀ, ਸਤਿਗੁਰ ਮਿਲਿਆ ਦੇਵ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਸ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨਾਲ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਰੋਮਾ ਬਲੀ, ਹੇ ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਉਹਦੇ ਕਾਮਲੀ। ਆ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਮਾਨ, ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਚਾਰ ਪੰਜ ਛੇ ਸੱਤ ਭਰਾ ਖੜੇ, ਅਰਨਾਕਸ਼ਨਾ ਕੰਧਾਂ ਨਾ ਮਾਰ ਮਾਰ ਮਾਰਤੇ ਇੱਥੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਤਾਂ ਰੱਬ ਇਹਦੇ 'ਚ ਆਇਆ ਸੀ। ਇੰਨਾ ਜ਼ਾਲਮ ਸੀ ਉਹ, ਇੰਨੇ ਭਰਾ ਕਿਸੇ ਜੋਤਸ਼ੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਤਾ ਜੀ ਤੇਰਾ ਇਹਦੇ ਪੇਟੋਂ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਭੈਣ ਦੇ ਪੇਟੋਂ ਹੀ ਉਹ ਤੇਰਾ ਕਾਲ ਬਣਨਾ, ਉਹ ਭੈਣ ਨੂੰ ਪੜੋਈਏ ਨੂੰ ਜੇਠ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਜੰਜੀਰਾਂ ਲਾ ਕੇ, ਹਰ ਵਾਰੀ ਮਾਰੀ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ। ਕਹੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿੰਨੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ, ਔਰ ਇਹੋ ਹੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਰੱਬ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਆਪ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਦੀ ਜੜ੍ਹਾਂ ਪੱਟਣ ਲਈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਆਇਆ, ਉਹ ਲੜਕੀ ਬਦਲ ਗਈ ਉੱਧਰ, ਉਹ ਫਿਰ ਗਵਾਲਿਆਂ 'ਚ ਗਰੀਬਾਂ 'ਚ ਪਲਿਆ, ਬਹੁਤ ਹਰਿਆਂ 'ਚ ਆ ਸਾਰੀ। ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਧੰਨੇ ਧੰਨੇ ਉਹਦੀ ਮਾਤਾ ਨੀ ਕਰੋ, ਧੰਨੇ ਧੰਨੇ ਤੂੰ ਮਾਤਾ ਦੇਵ। ਆ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰੋ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਹੋਏ ਨੇ ਪਰ ਹਾਂ ਰੱਬ ਦੇ ਅੰਡਰ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨੂੰ ਨਾਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਆਇਆ ਸੀ। ਤੰਨੇ ਤੰਨੇ ਤੂੰ ਮਾਤਾ ਦੇਵ ਕੀ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਇਨਸਾਨ ਸੀ, ਗਿਆਨੀ ਸੀ, ਇੰਨੀ ਇਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ, ਇਹਨੂੰ ਅੰਦਰ ਕੰਵਰ ਜੀ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ।
गरीब ग्वालियर जाके उधर दुर्योधन अर्गा और कृष्ण महाराज भी ऐसे हुए इन्हें कह रहे हैं छड़ के जेड़ा गुआंढी युग का भगत वाडा होया ये नामदेव का युग का भगत है तो द्वापर दे विचो बेदर दे घर ठहर बेदर बेटा वाडा भक्ति मार्ग पर भगत सी उहदे घर जाके ठहर दी सी धन्य धन्य पान खंड बिंदरा इब्राहिम लिंकन आजाद कराए कि और जो मामा बनिया उन्हें देखा कि हाँ जी सारे शुक्र है सानू भी प्रेजिडेंट बनेगा रहे हैं जो मर्जी कर सकता हो कड़ी च एडा वड्डा मुल्क कम्यूनिज्म का बन गया रब नी मानता रशिया एडा वड्डा सत्तां दिनों च नक्शे चू गैब कर दिता कल आवी मारे कहते बीन बज रही थी तन्ने तन्ने ओ राम बिनता चे राम बिनता चे अगला शब्द असी लेने अन्ना फाइव के शब्द है वो कट लो और शायद चलता रहेगा अगली शब्द चौंकी तक पेज है पन्ना है 236 पेज 236 गौरी महला पंजे का शब्द है और असी अखीरलिया जड़िया हाईलाइट लाइन कीतिया उतु शब्द सुना और उन्होंने ये धुन सुननी है जड़ी कहड़ी जस जप पाठिया नहीं सुननी जो मर्जी भावे कई जुग पाठ करते रहो जपन आलियां सुनेगी गुरु अर्जन देव जी कह रहे हैं जो सुखमनी साहब के घोटे लाई जाने धुन कि सुननी है जपन आलियां मुश्किल सारा शब्द घर जाके हथां देता है पन्ना है कई बार शब्द असि खोल चुके हैं असि धुन दे उत्ते खोल रहे हैं और इनू ही अखंड कीर्तन शुरू हो जाता अंदर बारला लेवल ला लेना अखंड कीर्तन का उहदे नाल काम नहीं बनना ये खंड कीर्तन इत धुन तो बाद सुनना शुरू होना है जदू जस जपत मुश्किल कछु ना बने
छेवां पद असीं करदे हां, सतवां इह है अखीर ते आण के पैद किन्ना पन काम क्रोध वस होए की कुछ होया सारा कुछ उस शब्द घर जाके देखो इत्थे आण के फिर धुन सुननी शुरू होगी। मुश्किल कछु ना बाने जास जपता सुने अनहद तुमने अनहद की है उदी हद ही कोई नहीं लिमिट लेस गलत किस मुझे बोलिया थे सोदर तेरा के सो जे तू आज तेरे नाज अनेक असंखा कई उथे विजंतरी ने किते तेरे वावन हारे ऑर्केस्ट्रा बज रहा किते गौन आ रहे कब ओह सब कुछ ओ सुनदा थे कोई तखैयल नहीं है की के आला भी रब नु ख्याल च रखो हम तो पता नहीं रब की असी पहला आ चीजा लेनिया मुश्किल कछू कोई चीज कमर फोड़ लगी मोती पई है सीधी होने लगी हूं कमर जो सीधा हुंदा एदी अंदरों ही धुन उठती है एदी अंदरों ही खुशबुआं उठदियां बंदे नूं और एदी अंदर ही जोत उठती है हिरदे हर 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 धुन उपजी और जपिए मस्तक भाग जी तीजी लाम दी अवस्था हो जाती है और पर जपन नाल देखो जपना जपना पाठा नाल नहीं यह चीज होनी कमल गुरु महाराज गरीब भी देखियो गुरु अर्जन पातशाह जी कहिंदा मेरे अंदर नहीं हाली चीजा होइयां पर जिन्हां दी होइयां उन्हां दे उत्ते गुरु दी सुभ दृष्टि हो जांदी है गुरे सुभ दृष्टि गुरे जिन्हां दे उत्ते सुभ दृष्टि हो जाए मेरे ते नहीं हाली होई गरीबी देखे गुरु अर्जन देव जी दी गुरे सुभ दृष्टि ओ सिख नूं सब ऊंचा कर दिंदा गुरे सुभ दृष्टि दृष्ट नहीं उन्हें करनी वो वेला नहीं है भी सारे ते दृष्ट का और कोई है ही नहीं दृष्ट उन्हें उन्हें करनी है जस जप गुरे गुरे से दृष्टे सारे कुत्ते उस गुर सिख नु पढ़ दिता इनू जिस कै फिर मूल मंत्र नहीं आया मंत्र ने महाराज हाईलाइट कर गए गुरुमंत्र का इशारा है गुरे सोभ दृष्टे सब ऊपरे अगे जिस लिखाए का है तेनू जिस कै फिर मंत्र
चल पैंदा खान चौंकी चलांगे और एच भी कमाल दी चीज रहा दे रहे महाराज और शब्द है 1266 पन्ना पेज है 1266 और मलारम हल्ला पंजमा 5L शब्द है और असी रहा दी तो पढ़ लगे दे इस शब्द सुन लग पा अभ्यासियां नूं की और बड़ी मिठी चीज उन्होंने सुन दी है कि सुन के सुनिए बाज सुहावी सुनिए बाज बाज सुहावी किसी ने सुनी भी है इन्नी पठान इन्नी सिखी लगी है भाई जागो ताड़ी बाणी किधर जाती है साडा गोल की है सुनिए बाज बाज ਛੜਿਆ ਸੀ ਪਰ ਸਵੇਰ ਦੇ ਵੇਲੇ ਆਣ ਕੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖਿਆ ਮੈਂ ਹਰਿਆ ਹੋ ਗਿਆ ਭੋਰ ਭਇਆ ਮੈਂ ਪੀਰਿਆ ਮੁਖ ਪੀਰੇ ਦੇਖੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਦੇਖਣਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ਹੈ ਅੰਦਰਲੀ ਸਪਿਰਚੁਅਲ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵੇਖਣਾ ਭੋਰ ਭਇਆ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਹੀ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਮੰਗਲ ਮੰਗਲ ਸ਼ਬਦ ਅਸੀਂ ਅਗਲੀ ਸ਼ਬਦ ਚੌਂਕੀ ਚਲਾਂਗੇ ਇਹਦਾ ਗਿਆਨ ਪੂਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਲਈਏ ਭੋਰ ਭਇਆ ਮੈਂ ਪਿਆ ਮੁਖ ਪੇਖੇ ਕਿੱਦਾਂ ਸੁਣੇਗੀ ਬਾਤ ਜਾਸ ਜਪਤ ਜਾਸ ਜਪਤ ਜਾਸ ਜਪਤ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਔਰ ਗੁਰੂ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਛੱਡਿਆ ਹੋਰ ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਨ ਕਰਮ ਨਾ ਜਾਣਾ ਨਾਮ ਜਪੀ ਪ੍ਰਭ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਇਨਸਾਨ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਆਪਣਾ ਗੁਰੂ ਦੱਸੇਗਾ ਗੌਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨਾਨਕ ਪੇਟਿਓ ਔਰ ਗੁਰੂ ਬਾਬਾ ਐਡਾ ਨਿਹਾਲ ਹੋਇਆ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵਿਧੀ ਲੁਕੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ
साफ दस रहा भी गुरसिखो मैं ऐदा शब्द दसिया ऐदा जपिया अर दौड़ी ब्यास ना टिकिया नानक सिमरत एक वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।